गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर खान स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर के खान सोडा हेल्थ कार्ड में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन के बारे में जानकारी लेके आया हूं, जो बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट हैं। अभी के टाइम में बहुत सारी कंपनियां, एलोपैथी कंपनियां हो चाहे वो आयुर्वेदिक कंपनियां हो, इस मेडिसिन का फॉर्मुलेशन बना के मार्केट में बेचती है। क्यों? क्योंकि इसका रिजल्ट है बहुत ही अच्छा है। हमने अपने आसपास में बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा होगा जिसको चलने में बहुत कठिनाई आती है, घुटने बहुत दर्द करते हैं जब वो घुटनों को मोड़ के बैठते हैं, और उसके बाद में जब वो उठते हैं तो उसके घुटने बराबर से मूवमेंट नहीं कर पाते हैं, उनके पैर जमीन पर नहीं टिक पाते हैं और चलने में असमर्थ होते हैं। यानी बहुत सारी कठिनाइयां उनको चलने में होती हैं। दोस्तों, घुटने बहुत तेजी से दर्द करते हैं, उनके आसपास में सूजन आ जाती है। डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर उनको देसी भाषा में या नॉर्मल जो अपनी क्षत्रिय भाषा है उसमें उनको बोलते हैं कि आपके घुटनों के अंदर जो है वो ग्रीस वो कम हो गया है। ग्रीस को नॉर्मली दोस्तों मेडिकल लैंग्वेज में हम कोलेजन बोलते हैं। तो कोलेजन जो होता है वो कम हो जाता है। तो ग्रीस कम हो जाने की वजह से जो घुटनों के अंदर जो हड्डियां होती हैं उनके बीच में चिकनाहट होती है, वो चिकनाहट एकदम खत्म हो जाती है, जिसके कारण जब घुटने का मूवमेंट होता है, मैं आपको एक इमेज जो है स्क्रीन पर लगा के दिखा देता हूं कि उस स्क्रीन में कहां पे ग्रीस होता है। तो दोनों हड्डियों के बीच में ग्रीस होता है जिसको हम कोलेजन बोलते हैं। दोस्तों, वो ग्रीस होता है तब घुटनों के अंदर घर्षण जो होता है वो कम होता है, घर्षण नहीं होता, फ्रिक्शन बहुत कम होता है। यानी दोनों घुटनों को मूवमेंट करने में बहुत ही आसानी होती है, फ्लेक्सिबल होता है, बहुत ही अच्छे तरीके से वो मूवमेंट कर पाते हैं और इंसान बहुत ही अच्छे तरीके से वॉकिंग कर पाता है। ना पेन होता है, ना स्टिफनेस होती है और ना उनको चलने में कट कट की आवाज आती है। दोस्तों, जब उसमें जो है ग्रीस कम हो जाता है, कोलेजन की मात्रा कम हो जाती है, जब वो कम होती है तो जब इंसान चलता है, चलने में उनके दोनों हड्डियों के बीच में फ्रिक्शन होता है। फ्रिक्शन होने की वजह से वहां पे बहुत तेज दर्द होता है, चलने में कठिनाई आती है, मूवमेंट बराबर से नहीं हो पाता है, बहुत सारी समस्याओं का उनके डेली रूटीन में सामना करना पड़ता है। न भाग सकता है, न अच्छे से चल सकता है। जब वो सो के उठता है या लंबे टाइम तक बैठ के उठता है तो उसको बराबर से खड़े होने में भी दिक्कत आती है। दोस्तों, उसके लिए एक आज मैं बहुत ही अच्छी मेडिसिन आपको बताऊंगा, जो अगर आप यूज करते हैं तो आपको धीरे धीरे करके इस समस्या से रिलीफ मिल जाएगा। जो ये आपकी बीमारी है, जो ये आपकी तकलीफ है, उससे आपको आराम मिल जाएगा। दोस्तों, मेडिसिन मैं आपको स्क्रीन पे बता रहा हूँ। मेडिसिन है आपके रोजी हिप ओडी करके एक मेडिसिन आती है। दोस्तों, आप अच्छे से देख लीजिए, इसके अंदर का कंटेंट है, कंटेंट भी देख लीजिए क्या क्या कंटेंट आता है। आपको मैं कंटेंट जो है वो पढ़ के भी सुना देता हूं। दोस्तों, इसके अंदर रोजी हिप एक्सट्रैक्ट आते हैं। दोस्तों, रोजी हिप एक तरह का प्लांट आता है, उसका एक्सट्रैक्ट निकाल के इसमें डाला जाता है कोलेजन पेप्टाइड। दोस्तों, मैंने आपको बताया कोलेजन जो होता है उसकी कमी हो जाती है, चिकनाहट जो होती है वो कोलेजन से बनती है। तो कोलेजन पेप्टाइड, सोडियम हाइलुरोनेट और कॉन्ड्रोइटिन सल्फेट, इसके साथ में विटामिन सी, इन सब का कॉम्बिनेशन इस मेडिसिन में दिया गया है। आप अच्छे से देख लीजिए, नोट कर लीजिए, इस मेडिसिन को आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। दोस्तों, ये मेडिसिन आप लीजिए, आपको जो मैंने सारी समस्याएं जो बताई है, घुटनों के अंदर पेन होना, स्टिफनेस, सूजन आना, चलने में दिक्कत होना, ज्यादा टाइम तक सो के उठने में या बैठ के उठने में आप बराबर से मूवमेंट नहीं हो पाना, या फिर स्टिफनेस आ जाना, घुटनों पे बराबर जोर नहीं ले पाना, ये सारी समस्याएं इस मेडिसिन के इस्तेमाल से आपके ठीक हो सकती है। दोस्तों, सवाल यह है कि लेना कैसे है। दोस्तों, एक कैप्सूल फॉर्म में आती है, टैबलेट फॉर्म में भी आती है, अलग अलग कंपनियां जो है वो अलग अलग फॉर्म में बनाती है। स्पेशली मेरे पास में जो मेडिसिन है वो टैबलेट फॉर्म में है। दोस्तों, इसका डोज जो होता है वो आपके एक गोली सुबह में, एक गोली शाम में खाने के बाद लेना होता है। इसको आपको थोड़ा लंबे समय तक यूज करना पड़ता है, क्योंकि शॉर्ट टर्म में इसका रिजल्ट जो है वो बहुत ही कम मिलता है। दोस्तों, लंबे समय यानी आप 1 या 2 महीने इसको यूज करते हैं तब इसका रिजल्ट आपको दिखाई देता है। आप ज्यादा से ज्यादा 4-5 महीना, 6 महीना इसको कंटिन्यू यूज करिए, आपकी सारी की सारी समस्या जो है वो खत्म हो जाएगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें, ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपसे पहले, सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। मिलते हैं दोस्तों नए और इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, सब्बा खैर, राम राम।